सत्तवीं क्लास के प्यारे विद्यार्थियों, अज तुहाडा मैथ विषय का बेसलाइन टैसट होया। पेपर बहुत ईजी सेगा, उम्मीद है तुहाडा वधिया होया होएगा, जिसका सल्यूशन करके बहुत ही सौखे ढंग समझा के तुहानू भेज रहे हैं, ता जो तुहानू तुहाडे वल्लों कीतियां गई गलतियां बारे पता लग सके, तुहाडे किन्ने मार्क्स आने ने तुहानू पहले ही पता लग सके। हुण तुहाडा पहला क्वेश्चन देखो, बहुत ही सौखे ढंग करांगे आपां। संख्या रेखा नंबर लाइन ते -3 ते 0 ते किस पासे स्थित हुंदा है? ध्यान देखो, तुसी पहला क्वेश्चन जो करना है, तुसी अपनी छेवीं क्लास वर्गी एक 0 एक 2 3 4 -1 -2 -3 इदा बनांदे सी आपां छेवीं क्लास च, आ बना लैणी है बेटा। हुण आ -3 तुसी इत्थे -3 नूं सर्कल करता, 0 नूं 0 नूं सर्कल करता। हुण तुसी दसो, -3 जिहड़ी है 0 दे खब्बे पासे है जां सज्जे पासे है? -3 0 ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਹੈ? ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ, ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਹੈ ਬੇਟਾ ਜੀ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਮਤਲਬ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ। ਪਹਿਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਸਾਡਾ ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਸਮਝ ਆਇਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਦੂਜਾ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਦੂਜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ, ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਫਿਰ ਘਟਦੇ ਕ੍ਰਮ 'ਚ ਲਿਖਣੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰੋਗੇ। ਦੇਖੋ, ਇੱਥੇ 0 ਲਿਖ ਲਿਆ, ਇੱਥੇ 1, ਇੱਥੇ 2, 3, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗਿਣਤੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਇੱਕ 0 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ -1, -2, -3, -4, -5, -6, -7, ਆਪਾਂ ਗਿਣਤੀ ਲਿਖ ਲਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 7, ਇੱਥੇ 7 ਹੋਰ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ, ਆਹ 7 ਲੱਭ ਗਿਆ। ਫਿਰ 6, 6 ਵੀ ਲੱਭ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ। -3, ਆਹ ਦੇਖੋ -3 ਵੀ ਲੱਭ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 0 ਵੀ ਲੱਭ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ -1 ਵੀ ਲੱਭ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਲ 'ਚ ਕੀਤੇ ਨੰਬਰਸ ਨੇ ਬੇਟਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਘਟਦੇ ਕ੍ਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ ਗੱਲ? ਘਟਦਾ ਕ੍ਰਮ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖਣਾ ਹੈ 7, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 6, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 0, ਫਿਰ -1, -3। ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਘਟਦੇ ਕ੍ਰਮ ਵਿੱਚ ਲਿਖਣ 'ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵਿਚਕਾਰਲੀ, ਆਹ ਦੇਖੋ 1, 2, 3, 4, 5, ਸਭ ਤੋਂ ਵਿਚਕਾਰਲੀ ਸੰਖਿਆ ਕਿਹੜੀ ਹੋਈ? 0। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਆਪਸ਼ਨ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? ਦੂਜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਸਾਡਾ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ। तो अपने दो क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, पहला भी ते दूजा भी, उम्मीद है समझ आया होएगा। तीजे क्वेश्चन पर चलते हैं। तीजा क्वेश्चन थोड़ा ध्यान में देखने वाला है बेटा जी। कहता है कि क्वेश्चन नंबर तीजे दे विच एक सही 2/5 नूं भाग करो। पहले तो मिश्रित रूप तोड़ना पड़ेगा बेटा। 5 × 5 इन गुणा करते हैं, इन्हें जोड़ करते हैं। 5 × 2 कितने हो गए? 7/5। हुण भाग करनी है, लो जी 5 × 5 बकाया कितने आ गए? 2। ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਦਸ਼ਮਲਵ ਲੱਗਦਾ ਅਤੇ ਦਸ਼ਮਲਵ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ 0 ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਬੇਟਾ। 20 ਆ ਗਿਆ, 5 × 4 = 20। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਆਂਸਰ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? 1.4 ਆ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਆਪਸ਼ਨ ਕਿਹੜਾ? ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਤੀਜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਸਾਡਾ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਚੌਥੇ ਕੁਐਸਚਨ ਵੱਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ, ਰੰਗੇ ਹੋਏ ਭਾਗ ਨੂੰ ਪ੍ਰਤੀਸ਼ਤ ਵਿੱਚ ਬਦਲੋ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਭਾਗ ਰੰਗੇ ਨੇ ਉਹ ਉੱਪਰ ਲਿਖਣੇ ਨੇ, 3 ਆ ਗਿਆ। ਕੁੱਲ ਭਾਗ ਕਿੰਨੇ ਨੇ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। ਕੁੱਲ ਭਾਗ ਥੱਲੇ ਲਿਖਣੇ ਨੇ ਅਤੇ ਗੁਣਾ 100। 100 ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ ਗੁਣਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਭਿੰਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰਤੀਸ਼ਤ ਵਿੱਚ ਬਦਲਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ 100 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਕਰਕੇ 100 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਬੇਟਾ। ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਆਂਸਰ ਆ ਗਿਆ 300/8। ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਨਾ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ, 300 ਨੂੰ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਵਿਚਕਾਰ ਅਤੇ 8 ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬਾਹਰ ਰੱਖ ਕੇ ਭਾਗ। 8 × 2 = 16, 8 × 3 = 24, ਬਕਾਇਆ 6 ਉੱਪਰੋਂ ਉਤਾਰ ਲਿਆ 0, 8 × 7 = 56। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 4 ਬਕਾਇਆ ਬਚ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਇਹਦਾ 37 ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਆਂਸਰ ਹੋਇਆ। 37 ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਪਹਿਲਾ ਆਪਸ਼ਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨਾ। ਫਿਰ 37.5 ਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਆਂਸਰ ਹੋਏਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਦਸ਼ਮਲਵ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਦਿੰਦਾ, ਇੱਕ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ 0, ਅਤੇ 0 ਦੇਣ ਨਾਲ 40 ਬਣ ਗਏ, ਅਤੇ 8 × 5 = 40। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿੰਨਾ ਆਂਸਰ ਆਇਆ? 37.5। ਫਿਰ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇਖੋ, ਦੂਜੇ ਦਾ ਵੀ ਸੀ, ਤੀਜੇ ਦਾ ਵੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਚੌਥੇ ਦਾ ਵੀ ਸੀ ਆ ਗਿਆ। 4 ਕੁਐਸਚਨਸ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। 5ਵਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸੀਗਾ ਬੇਟਾ, ਉਹ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖਿਓ। ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਸੀਗਾ 5ਵੇਂ ਕੁਐਸਚਨ 'ਚ? ਕਹਿੰਦਾ 4/5 ਬਰਾਬਰੇ ਡੈਸ਼ -7/3। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਬੱਚਾ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਯਾਦ ਹੋਏਗਾ ਪਹਿਲੇ ਚੈਪਟਰ ਦੀ ਆਪਣੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਹੋਇਆ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਰਕਮ ਮਾਈਨਸ ਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਧਰ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਇੱਧਰ ਜਾਏਗੀ ਤਾਂ ਕਿਹਦੀ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਬੇਟਾ ਜੀ? +3। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਇੰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ? ਮੇਰਾ ਵਾਲਾ ਮੈਥਡ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ। ਕਿਹੜਾ ਮੈਥਡ? ਥੱਲੜੇ ਵਾਲੇ ਆਪਸ 'ਚ ਗੁਣਾ, ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ? 15 × 4 = 12, 7 × 5 =
35 जोड़ करके साढ़े को आ गया 47/15 जो कि साढ़े को फिर सी ऑप्शन ही है बेटा जी। लो जी दूजे का भी सी, तीजे का भी सी, चौथे का भी सी, पंजवें का भी सी। छेवें क्वेश्चन में चलते हैं। छेवा क्वेश्चन आ गया थोड़े को, ध्यान देखना सारा ने। जेकर किसी विद्यार्थी ने गणित विषय के पेपर में 40 अंक टोटल 40 अंक इदा ही मिलते ना तुम पेपर च अंक 34 अंक प्राप्त किए इदा ही मिलते ना पेपर के 34-40 के जो प्रतिशत कटनी हो ना सेम यही लिखीदा हुंदा बेटा पर गुणा कर देने 100 नाल। तुहानू मैं दस्या सीगा ना किसी भी चीज़ की किसी भी भिन्न की प्रतिशत कटनी हो तो 100 नाल गुणा करते हैं। 0 नाल बेटा जी 0 कटी गई है, साढ़े को आ गया 340/4। ठीक है जी, हुण 340 नूं 4 नाल पा करन लगा है 4 8 32 बकाया 2 + 0 = 4 5 20 इहदा मतलब किन्ने प्रतिशत आ गई साढ़े को 85% डी ऑप्शन। छेवें क्वेश्चन का साडा ऑप्शन आ गया जी डी। उम्मीद है 6 क्वेश्चन वधिया तरीके नाल समझ आए होणगे। सतवें क्वेश्चन में चल रहे हैं बेटा। किसी भी बच्चे नूं तुहाडी क्लास दे रिगार्डिंग 6वीं तों लैके 10वीं तक दे मैथ दे विच कोई भी दिक्कत आती है, किसी भी चैप्टर की वीडियो की लोड़ है, कुछ भी समझन की लोड़ है, फ्री ऑफ कॉस्ट तुसी इस नंबर दे उत्ते मैनू मैसेज कर सकते हो। तुसी मेरे स्टडी ग्रुप दे विच ज्वाइन हो सकते हो, उहदे विच तुहानू वक्रे वक्रे चैप्टर दे लिंक प्रोवाइड होणगे, तुसी उत्थों देख के चैप्टर नू समझ भी सकते हो। सतवां क्वेश्चन करन जा रहे हैं, ध्यान देखना है। हेठ दित्तियां विचों किहड़ी इक बंद वक्र है बेटा। देखो बंद वक्र का कहना क्या है, पर ध्यान देखो ये बंद नहीं है, ये शुरू हुई पर बंद नहीं है, ये भी शुरू हुई पर बंद नहीं है। आ जड़ी है देखो वक्र तो नहीं है, पर हुण जे 4 ऑप्शन चो कोई एक टिक करना तो भाई डी ऑप्शन ही टिक हो सकता है क्योंकि ये बंद है। ठीक है, क्वेश्चन प्रॉपर नहीं है, कोई गल नहीं, पर सानू बंद का मीनिंग तो पता नहीं, जिहड़ी चीज़ बंद हो जाती है। 8वें क्वेश्चन पर चलते हैं। जेकर त्रिभुज ए बी सी, लो जी मैं ए बी सी बना देवा पहला। आ देखो जी ए बी ते सी, ए बी 6 सेंटीमीटर है, बी सी 7 सेंटीमीटर है, सी ए 6 सेंटीमीटर है, तो ये त्रिभुज किस तरह की हो सकती है बेटा। ये 2 भुजावां बराबर है बेटा, जिहड़ियां 2 भुजावां बराबर होन वो होंदी है सम 2 भुजी। नाम ही दस रहा है कि भई मैं सम 2 भुजी हाँ क्योंकि मेरी 2 भुजावां बराबर ने। इंग्लिश वाले बच्चे लिए आइसोसेलेस ट्रायंगल, तो अपना 8वें क्वेश्चन का बी ऑप्शन ही सही होएगा। 8 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, टोटल 15 क्वेश्चन ने बेटा। 9वें क्वेश्चन पर पहुँच चुके हैं आप, उम्मीद है तुम भी इस तरीके ने किए होंगे। एक्स दे विचों -7 नूं की करना है, घटाओ करनी। हुण मेरी गल ध्यान समझो, जे कि 2 संख्यावां नूं जोड़ करनी तो जोड़ लगाओगे ना, तो आपां हुण एक्स ते -7 दे विच विचों दे विच विचों दी थां की लगना है घटाओ। आ देखो घटाओ लग गया, ये गल समझो। इत्थे भी बच्चे बहुत गलत करके आए हैं, कुछ बच्चे एक्स -7 लगा के आ गए, ध्यान समझो उन्हें की कहा तुहानूं, एक्स नूं ते -7 नूं घटाउणा है, तो घटाओ तो निशान तो लगेगा ना, लेकिन जदों 2 घटाओ के निशान इकट्ठे हो जाते हैं तो वह माइनस माइनस प्लस बन जाते हैं। यदा मतलब साडा आंसर आना सीगा ए ऑप्शन, कई ने बी ऑप्शन लगाते बेटा। ठीक है जी, उम्मीद तो समझ आ गई होगी। 10वें क्वेश्चन वाल मूव करते हैं। 10वां क्वेश्चन तुसी ध्यान देखना है, कहिंदा जी एक चक्कर का अर्ध व्यास मतलब आर बेटा जी जी आ चक अर्ध व्यास समझते हो। आ देखो आ चक्कर है तुहाडा, केंद्र तो आ लाइन जी है 0.7 है, तो मंगता की पे है व्यास, पूरी लाइन मंगता, तो जी आ 0.7 है तो ये भी की होएगा 0.7। यदा मतलब 0 व्यास जो भी पता करना है तो 2 नाल गुना करनी पैंदी है, 7 × 2 = 14, 4 × 1 = 1.4 तुहाडा आंसर होएगा सी ऑप्शन 10वें क्वेश्चन का। 10 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं बेटा, हुण आपां 11वें क्वेश्चन वल मूव करन लगे हैं। उम्मीद है समझ आ रही है। जेकर किसी बच्चे ने कोई इनक्वायरी हो तो तुहानूं मैं दस्या जिवें कि तुसीं इस नंबर ते मैनूं अपनी क्लास का नाम, अपना क्लास ते स्कूल का नाम लिख के वट्सएप ते मैसेज कर सकते हो, तो मेरे स्टडी ग्रुप दे विच ज्वाइन हो सकते हो। 11वां क्वेश्चन थोड़ा जा बच्चों लिए थोड़ा जा औखा सीगा, उम्मीद है कईयों का गलत होया होएगा। देखो समझो ध्यान नाल कि 11वें क्वेश्चन दे विच की कहा जा रहा है। कहिंदे एक लड़की ने अद्धा चक्कर, देखो आ अद्धा हो गया चक्कर, ठीक है, दा दा मतलब हुंदा गुणा, सारे नूं पता है अद्धे दा 2/3, 2/3 बच्चों नूं नहीं सी पता लग रहा, 2/3 नूं बोलदे आ बेटा जी 2/3। हुण अद्धे चक्कर दा 2/3, 2 नाल 2 दे रहे बेटा कटे होना, 2 एकम 2
तीन दूनी छे, इहदा मतलब साडा आंसर आना दो बटा छे, दो परे ते छे टोटल, दो परे नहीं, दो परे नहीं, दो परे छे टोटल, सी ऑप्शन तुहाडा आंसर सीगा 11वें क्वेश्चन का। याद रखियो अद्धे दा दो तिहाई, अद्धा गुणा दो बटा तीन। तो लो जी आपां हुण 12वें क्वेश्चन नूं करदे हां। 12वें क्वेश्चन दे विच तुसीं ध्यान नाल देखो एक समकोणी त्रिकोण बनिया ते इहदे विच आह कोण 90 डिग्री दा हुंदा सारिआं नूं पता है, ते आह भुजावां तुहानूं बराबर दित्तीआं गईआं ने। तुसीं याद रखो जे भुजावां बराबर है तां कोण वी की हुंदे ने, बराबर हुंदे ने, ठीक है। हुण जे इहदा 90 है डिग्री ते ये कोण बराबर ने, तो 45-45 डिग्री दे होणगे, ताइयों 90 बनणगे। इस करके सीधी जी गल सी कि जे समकोणी त्रिभुज दे विच दो लाइना जिहड़ियां खड़वी ते लेडवी लाइन बराबर हो जाण तो बाकी कोण 45-45 डिग्री दे होंदे ने, इहदा मतलब ए ऑप्शन है। 13वां क्वेश्चन इस तरह का भी कर सकते तुसीं, इहनूं एक्स ते एक्स मान लिया जाए तो एक्स जमा 90 बराबर 180, थोड़ा वड्डा हो जाता है। तो इस तरह भी किया जा सकता सीगा, 2x बराबर 180 माइनस 90, 2x बराबर 90 तो एक्स आ गया 90 का अद्धा मतलब 45, थोड़ा वड्डा हो जाता है। तो जिहड़ी चीज़ वर्बली हो सकती है उन्होंने वर्बली भी तुहानूं पता होना चाहिए कि जेकर एक ये 90 है तो इन्हां जो इन्हां का जोड़ भी 90 होगा क्योंकि टोटल 180 चाहिए। तो जे दो कोण तुहानूं मैं पुछवां कि दो कोण दसो जिन्हां का जोड़ 90 है पर दोनों बराबर ने, तो 45-45 ही दसोंगे। वेरी गुड, 13वें क्वेश्चन पर पहुँच चुके हैं। तो जिहदे विच असीं खेत्रफल पता करना है, तो तुहानूं सारिआं नूं पता है कि इस तरह के क्वेश्चन दे विच की हुंदा है कि जिहड़े पूरे वर्ग भरे गए ने उन्होंने एक मानते हैं, तो जिहड़े अद्धे भरे गए ने उन्होंने अद्धा मानते हैं। हुण देखो ध्यान नाल, पहले आपां पूरे गिन लईए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 21 वर्ग तो पूरे ही आ गए कंप्लीट। हुण अद्धे गिनदे हां, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, तो 12 का अद्धा करना है ना, अद्धे अद्धे से ना 6, तो 21 ते 6 मिल के हो गए जी 27। तो बी ऑप्शन तुहाडा बिल्कुल सही ऑप्शन होगा, उम्मीद है सारा ने कर लिया होगा क्योंकि ये बहुत ही सौखा क्वेश्चन सीगा। हुण आपां चले जी 14वें क्वेश्चन पर पहुँच चुके हैं, जिहदे विच डायग्राम बनया होया सीगा तुहाडे सामने है। इस तरह का एक डायग्राम बनाया गया जिहदे विच आह चीज़ 3 दित्ती गई है, आह 1 दित्ती गई है, देखो आह 2.5 है, आह 3 है। आपां पता की करना है, पैरीमीटर हुण तुसीं ध्यान नाल समझो, आह 1 है, इन्ना हिस्सा 3 है, तो इन्ना हिस्सा भी 3 है, तो आ पूरा हिस्सा किन्ना हो गया 6, समझे। आ देखो ना इत्थे तक 3, इत्थे भी 3, 3 ते 3, 6 हो गया ना। आह 1 है तो आह 2.5 है, 1 ते 2.5 ये हो गया 3.5। इत्थे बच्चे थोड़े जे कन्फ्यूज होए सीगे। हुण तुसीं देखो इत्थों शुरू करना है, 1 जमा 6 जमा 3.5 जमा 3 जमा 2.5 जमा 3, ये सारे जोड़ने हैं बटापा। हुण बच्चे कहिंदे सर दशमलव भी हैगा, आपां दशमलव वाली संख्यावां नूं हजे फिलहाल छड्ड दांगे, 1, 6, 7 ते 3, 10 ते 3, 13, 13 च जोड़ना आपां इन्हां दोनों नूं, इहनूं जोड़दे हां 3.5 चों 2.5 जोड़े 5, 5, 10, 0 पर 1, 3, 4, 5 ते 1, 6, 6 आ गया ना, मतलब आ गया जी 19 सेंटीमीटर। सी ऑप्शन तुहाडा इस क्वेश्चन का आंसर आना चाहिए सीगा, कुछ बच्चों का गलत होएगा पर हुण तुहानूं समझ लग गया होएगा कि किस तरह सी पता किया। लो जी तुहाडा अखीरला क्वेश्चन इस पेपर का आ चुका है, 15वां क्वेश्चन, उम्मीद तुहानूं वधिया तरीके नाल समझ आई होएगी। एक आयताकार मैदान है, लो जी मैं बनाता, खेत्रफल पता करने, लंबाई 12 है तो चौड़ाई 12 मीटर है तो चौड़ाई 30 सेंटीमीटर। इतने भी बच्चे बहुत कन्फ्यूज हो गए, उन्होंने सीधा गुणा कर छी, लेकिन तुम्हें पता है कि इतने मीटर के ही क्वेश्चन का आंसर दिता गया है, तो इनू मीटर में बदलना हो सौ नाल भाग करनी पड़ती है। मतलब साडा आंसर आएगा 12 गुणा 30 बटा 100, क्योंकि खेत्रफल का फार्मूला लंबाई गुणा चौड़ाई होंगे, 0 नाल 0 कट्टी गई, 12 30 36 बटा 10, जिन्होंने 3.6 कहते हैं। सी ऑप्शन लग्या समझ कि 12 नूं 30 नाल नहीं गुणा करना सीगा, 12 नूं 30 नाल गुणा करके 360 टिक लाया सारिआं ने, पर बेटा इत्थे मीटर सीगा, इत्थे सेंटीमीटर सीगा, सेंटीमीटर नूं मीटर च बदलण लई 100 नाल भाग करना सीगा पहलां, इस करके साडा आंसर आना सी 3.6। उम्मीद है तुहानूं समझ आया होएगा, ते जेकर कोई भी क्वारी होवे ते जरूर पुछो, कमेंट दे विच लिख सकदे हो। तो इस वीडियो नूं वध तों वध बेटा शेयर करो तां जो सारे बच्चों नूं उन्हां दी गलतियां बारे पता लग सके। तो जिवें कि तुहानूं मैं दस्सिया कि जेकर तुसीं कोई होर क्वारी पुछना चाहते हो तो मेरे इस नंबर के उत्ते व्हाट्सअप
मैसेज कर सकते हो, मेरे स्टडी ग्रुप के ज्वाइन होने मैसेज कर सकते हो, कोई वीडियो प्राप्त करने, कोई चैप्टर समझना हो उसकी वीडियो प्राप्त करने तो इसी मैसेज कर सकते हो।